बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोल्डीन का सिरप नज़ला और ज़ुकाम से आराम के लिए इस्तेमाल किया जाता है। नाक, गले, साइनस की सोजश से होने वाली अलामात: नाक का बंद होना, नाक का बहना, साइनस का वर्म, छींकें आना, कान का बंद होना, गले की खराश, आँखों से पानी बहना, जिस्मानी दर्द में मौजू और कॉमनली इसका इस्तेमाल किया जाता है। सलम मेडिकेशन के तौर पर इसका इस्तेमाल कतई ना करें। छोटे बच्चों में इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से रजू करें। हमेशा दवाई को इस्तेमाल करने से पहले अच्छी तरह हिलाकर इस्तेमाल करें और डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक दवाइयों का इस्तेमाल करें।